नमस्कार दोस्तों, मैं वरुण प्रसाद और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स फॉर यूट्यूब चैनल। मैं इस डायनाटेक का जो v7000 एम्पलीफायर है उसका पूरा जो अंदर का जो सामान है इसको दिखाऊँ। वो इसका फ्रंट पैनल है, उसका आगे का जो पीसीबी है, जो मदरबोर्ड का जो लिमिटर क्लिपिंग का जो एलईडी दिया गया है दोनों साइड का, वो उसका मदरबोर्ड है। और इसका ये मेन बोर्ड है जो इसको पावर देता है। ये इसका आउटपुट रिले है जो प्रोटेक्ट के लिए है, ठीक है। ये इसका दोनों चैनल है और इसमें लगा हुआ है जो मॉस्फेट सारा लगा हुआ है। इसमें मॉस्फेट लगा हुआ है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 मॉस्फेट इधर से एनपीएन और उस तरफ 16 मॉस्फेट पीएनपी मॉस्फेट लगा हुआ है। दोनों चैनल सेम है। और इसका ये जो टेम्परेचर कंट्रोल के लिए है सेंसर लगा हुआ है। और इसका मदरबोर्ड का जो पावर सप्लाई है इसके लिए कंट्रोलर है। इसमें जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है वो है NJM 03026 और इस तरफ एनपीएन उस तरफ पीएनपी है। और इसका जो ट्रेडल ट्रांसफार्मर है इधर लगा हुआ है। और पीछे देख लीजिए, पीछे से मैं आपको दिखा रहा हूँ मदरबोर्ड का। इसका इनपुट आउटपुट सिग्नल सॉकेट और यहाँ पे जो स्विच दिया गया है, यहाँ पे लिमिटर का स्विच दिया गया है। और यहाँ पे जो बेस के लिए फ्रीक्वेंसी का नॉब, इसका अंदर का व्यू है। और देखिए इसमें 6 पावरफुल 22,000 माइक्रोफैराड का 8 कैपेसिटर लगा हुआ है, देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से। इसका जो MCB है ट्रिप स्विच वहाँ पे लगा हुआ है। 2 फैन लगा हुआ है दोनों तरफ से। और देख सकते हैं बहुत अच्छा से बनाया, पूरा फिनिशिंग है डायनाटेक का। इसका बैक पैनल लगा हुआ है। इसका दो प्रॉब्लम हुआ है कि इसका जो क्लिपिंग मोड है वो हमेशा ऑन रहता है। क्लिपिंग का जो रेड लाइट लगा हुआ है, मैं देख रहा था कि इसका एक एंड बोर्ड में प्रॉब्लम है। आगे से मैं आपको इसका वीडियो पूरा बना के रिपेयरिंग करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे हो रहा है, क्या क्या प्रॉब्लम है। थैंक यू। और आगे ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।